गर्मी को मात देने के लिए तरह तरह पेय पदार्थों का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो आज हम बना रहे हैं वनीला आइस लाटे। सुनने में ये जितना फैंसी है उतना ही फैंसी इसका टेस्ट है। जितना जल्दी आप बेवकूफ़ बन जाते हैं उतना जल्दी इसे भी बनाया जा सकता है। जिसके लिए सबसे पहले एक गिलास में मैंने बहुत सारा बर्फ़ लिया है। फिर मैंने उसमें 1 टेबलस्पून वनीला आइसक्रीम ऐड की है। इसके बाद सारे किए कराए पे हमने चिल्ड मिल्क फेर देना है। अब हमने अलग से 2 टेबलस्पून कॉफ़ी, 2 टेबलस्पून चीनी और 1 टेबलस्पून पानी को लेकर बहुत देर तक फेंटना है, जब तक उसकी कंसिस्टेंसी क्रीम जैसी ना हो जाए। अब वो फेंटी हुई कॉफ़ी हम इसमें ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून। अगर आपको स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पसंद है तो आप ज़्यादा का इस्तेमाल करें। उसके बाद आइसक्रीम और चॉकलेट सिरप के साथ इसे सर्व करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।